দেখা দেশে সিয়াচিং প্রদেশে উড়ছে একটি যুদ্ধ বিমান চীনের সংবাদ মাধ্যম জানায় এটি বিশ্বের প্রথম ষষ্ঠ প্রজন্মের যুদ্ধ বিমান কিন্তু চীন বিস্তারিত কিছুই জানায়নি কতটা শক্তিশালী কি ইঞ্জিন ব্যবহার করা হয়েছে গতিবেগ কত কিছুই জানায়নি এখন এটা নিয়েই প্রশ্ন উঠছে ভারতের সিডিএস অনিল চৌহান কি বলেছে জানুন 6th इसका मैं बताना चाहता हूं कि कोई मापदंड या परिभाषा नहीं है कोई भी हवाई जहाज जो फिफ्थ जनरेशन है उसकी अगर छोटी सी कैपेबिलिटी ज़्यादा हो जाए तो हम उसे सिक्स जनरेशन नहीं कह सकते मेरे हिसाब से सबसे बड़ी काबिलियत जो सिक्स जनरेशन एयरक्राफ्ट में होनी चाहिए वो मैन अनमैन टीमिंग है मतलब एक सिक्स जनरेशन एयरक्राफ्ट जो है वो एक तरह से आ, फ्लाइंग कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है जिसके द्वारा वो दो या और हवाई जहाजों को कंट्रोल कर सकता है एरियल प्लेटफॉर्म इसमें यू हो सकते हैं स्वान ड्रोन वगैरह नेटवर्क की क्षमता होती है और ये पाकिस्तान के पाकिस्तान छ